फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल नीमास कॉर्नर और मैं हूं नीमा। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने एक काढ़े की रेसिपी शेयर करी थी। अगर आपको सर्दी जुकाम है तो आप वो काढ़ा पी सकते हैं। बट कुछ पेरेंट्स जो मुझे मिले थे अभी 2-3 दिन पहले, उन्होंने मुझे ये कंप्लेंट की कि मैम हमारा बच्चा काढ़ा नहीं पीता है, तो कोई और तरीका बताइए। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ये पाउडर रेसिपी जिसे मैंने बनाया है सिर्फ 3 चीज़ों से। वो है लौंग, काली मिर्च और अदरक। अदरक पाउडर मैंने यूज़ किया है इसमें, ड्राई जिंजर जो होता है उसे मैंने यूज़ किया है इसमें। ये 3 चीज़ों से मैंने इस पाउडर को बनाया है। इस पाउडर को मैं कभी भी ट्रैवलिंग के टाइम पे ले जाना नहीं भूलती हूँ, क्योंकि होता क्या है ना, ट्रैवलिंग पे जब वेदर चेंज होता है तो बच्चों को सर्दी जुकाम होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो इसे मैं सिर्फ 1 चुटकी मिलाती हूँ आधे चम्मच शहद में और अपने बच्चे को खिला देती हूँ। देखिए इससे होता क्या है ना, क्योंकि इन तीनों में पाई जाती हैं एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज, जो आपको जो भी ये इन्फेक्शन हुए हैं ना उनसे लड़ने में आपकी हेल्प करती है। और रेगुलर यूज से इसे हम रेगुलर अगर खाते हैं तो हमारा इम्यून सिस्टम धीरे धीरे इंप्रूव होता रहता है। तो कैसे मैंने इसे बनाया है, ये सारी चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगी और उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। अगर यूजफुल रहता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए ज्यादा बातें नहीं करते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस पाउडर को बनाने के लिए मैंने लिए हैं 12 से 15 लौंग और 12 से 15 काली मिर्च। इसे हम बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, अच्छे से सेक लेंगे। 2 से 3 मिनट बाद लौंग आपको कुछ इस तरीके के दिखने लगेंगे और काली मिर्च क्रैक होने की आवाज़ आने लगेगी, तो समझ जाइए कि ये अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम इसकी गैस बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे तो इसे एक ओखली में निकाल लीजिए और बहुत अच्छे से इसका पाउडर बना लीजिए। क्योंकि ये हमने बहुत अच्छे से रोस्ट कर लिए हैं तो ये बहुत इजीली पाउडर बन जाएंगे, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। जब ये पाउडर बन जाए तो इसे एक बाउल में निकाल लीजिए। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 1 चम्मच सौंठ, जिसे बोला जाता है ड्राई जिंजर। सौंठ को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जब ये पाउडर बिल्कुल ठंडा हो जाए इसे किसी भी एक एयर टाइट कंटेनर में आप रख सकते हैं। इसे जब भी आपने बच्चे को देना है तो इसे 1 चुटकी आपने आधे चम्मच शहद के साथ मिक्स करना है और बच्चे को खिला देना है। इससे बच्चे को इंस्टेंट रिलीफ मिलता है कफ कोल्ड में। इस पाउडर को आप एज अ इंस्टेंट काढ़ा बनाने के लिए भी यूज कर सकते हैं। मतलब ये पाउडर बना के रख लीजिए, इसका आधा चम्मच आप बॉईल कीजिए 1 गिलास पानी में और उसे आधा होने तक उबालते रहिए और फिर उसे पी लीजिए। देखिए ये मैं इसे कई तरीके से यूज करती हूँ। इसे डायरेक्ट भी आप खिला सकते हैं, पानी में बॉईल कीजिए और उस पानी को पी लीजिए। उस तरीके से भी आप इसे यूज कर सकते हैं। तो चलिए फिर, अगर आपके लिए वीडियो यूजफुल रहा है तो लाइक करना इसे बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।